नमस्कार दोस्तों, लीजिए आज फिर से हाजिर हूँ आप सबों के सामने। और आज हमारे हिंदी साहित्य के खजाने से मैंने एक ऐसा नगीना चुना है जिसे हम प्रकृति के सुकुमार कवि के नाम से जानते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक पहचाना आपने। मैं प्रसिद्ध छायावादी कवि सुमित्रा नंदन पंत की बात कर रही हूँ और इनकी आज की कविता का नाम है मोह। और यह जो इनका मोह है, यह किसी मानव के लिए नहीं है, इनका यह मोह प्रकृति का है। प्रकृति के इस मोह को वे किसी के भी लिए किसी भी परिस्थिति में त्यागने वाले नहीं है। इसीलिए इस कविता में वे कहते हैं कि छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, भूल अभी से इस जग को। जी हाँ साथियों, इन दो लाइनों से आपको पता चल गया होगा कि पंत जी प्रकृति से बेहद प्रेम करते थे और इस प्रेम का बहुत सॉलिड कारण भी था। अल्मोड़ा के कौसानी जैसे सुरम्य प्राकृतिक वातावरण में उनका जन्म हुआ और वहीं पले बढ़े। हम यूं भी कह सकते हैं इसको कि उन्होंने झरनों से बातें की है, कोयल के साथ हमेशा गीत गाए हैं और भंवरों के साथ बेहतरीन सुंदर फूलों के मधुर रस का पान किया है। तो प्रकृति से उनका इतना गहरा रिश्ता था कि जिसके सौंदर्य के आगे वे नारी सौंदर्य को नगण्य तुच्छ मानते थे। कहा तो यही जाता है कि उन्होंने कभी विवाह ही नहीं किया, क्योंकि वे नारी सौंदर्य के जाल में बंधकर अपनी चिर प्रेमिका प्रकृति को भुलाना नहीं चाहते थे। और उनकी यह जो उत्कंठा है, यह इस कविता में हमें अनायासी देखने को मिल जाती है। इस कविता को समझने के लिए कुछ खास प्रयास या परिश्रम करना तो नहीं पड़ता है। बहुत सिंपल से शब्दावली है, लेकिन कहीं कहीं जैसे द्रुमो है, द्रुमो मतलब वृक्ष पेड़, तो उतना तो हम हिंदी भाषियों को समझना भी चाहिए। और अगर थोड़ी सी मेहनत करनी पड़े इतनी सुंदर कविता, इतने अच्छे कवि की कविता समझने के लिए, तो हमें जरूर करनी चाहिए। तो कवि लिखते हैं कि छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, भूल अभी से इस जग को। वो कहना चाहते हैं प्रकृति के इन घनेरे वृक्षों की शीतल और मधुर छाया को त्याग कर और सारी प्रकृति से अपना नाता तोड़ कर, हे सुंदरी, मैं तुम्हारी केश राशि के जाल में अपने नैनों को कैसे उलझा सकता हूँ। हो सकता है कि तुम बहुत सुंदरी हो, किंतु मैं इस जगत को अभी से भूल कर किसी के भी मोहपाश में बंधना नहीं चाहता हूँ। आगे कवि कहते हैं, तजकर तरल तरंगों को, इंद्रधनुष के रंगों को, तेरे भ्रू भ्रंगों से कैसे बिंधवा दूं निज मृग सा मन, भूल अभी से इस जग को। मतलब नदियों की उठती गिरती मधुर आवाज करती हुई लहरों और फिजाओं में बिखरे इंद्रधनुष जैसे सतरंगी नजारों को त्याग कर, हे बालिके, हे सुंदरी, मैं तुम्हारी तिरछी भावों के धनुष से, उन धनुष से छोड़े हुए बाणों से अपने मन को, जो मृग के समान है, उसका मैं शिकार कैसे होने दूं तुम्हारे द्वारा, और इस जग को मैं कैसे भूल जाऊं। अर्थात मैं इस जगत को, इस सृष्टि को, इस प्रकृति को, इसकी प्रकृति की सुंदरता को मैं कभी भूल ही नहीं सकता। कोयल का वह कोमल बोल, मधुकर की वीणा अनमोल, कह तब तेरे ही प्रिय स्वर से कैसे भर लूं सजनी श्रवण, भूल अभी से इस जग को। मतलब इसका कि कोयल, मोर, पिकी, इन सब के सुंदर मादक और कोमल स्वर को छोड़कर भंवरे की गुनगुन जो वीणा की मधुर धुन का एहसास देती है, इन सारी ध्वनियों को, इन सारी मीठी ध्वनियों को, स्वरों को
छोड़ करके, उनका त्याग करके, हे सुंदरी, हे सजनी, मैं तुम्हारी बोलों से, तुम्हारे स्वरों से ही सिर्फ अपने कानों को भर लूं और संतोष कर लूं, इतना मेरे में नहीं है सामर्थ्य। मैं इतने से संतुष्ट होने वाला नहीं हूँ। मुझे तो ये सारी सृष्टि चाहिए, मुझे तो कोयल के बोल चाहिए, भौरों की गुंजन चाहिए, सारी सुंदर सुंदर प्राकृतिक मेरे को वाणी चाहिए, बोली चाहिए। मुझे सिर्फ तुम्हारे ही बोली सुने और मेरे कान, मुझे वो चीज बर्दाश्त ही नहीं है। मैं अभी से इस जग को भूल सकता ही नहीं हूँ। आगे वो लिखते हैं, उषा सस्मित किसलय दल, सुधा रश्मि से उतरा जल, ना अधरामृत के ही मद में कैसे बहला दूं जीवन, भूल अभी से इस जग को। अर्थात उषा सस्मित मतलब प्रातः कालीन वेला में भोर की जो मुस्कुराती हुई किरणें पृथ्वी पर बिखरती हैं, तो उससे किसलय दल मतलब पत्तों के दल झुंड के झुंड, पुष्पों के गुंचे सब खिल उठते हैं, मुस्कुरा उठते हैं, और इसका नशा ही अलग है। रात्रि में जब चांद की अमृत समान किरणें ओस की बूंद के रूप में पृथ्वी पर जल कण बरसाती है, उस पावन और नैसर्गिक अमृत का नशा ही अलग है। ऐसे नशे को, ऐसे मद को त्याग कर, उस मादक नशे से अलग होकर मैं कैसे तुम्हारे इन अधरों के अमृत से अपने जीवन को बहला सकता हूँ। अर्थात कहाँ वो अतुलनीय स्वच्छंद प्राकृतिक सौंदर्य, और कहाँ एक युवती का और उससे बंध कर रह जाने वाला और समय के साथ ढल जाने वाला क्षणिक सौंदर्य। इसकी तो कभी तुलना हो ही नहीं सकती। प्रकृति का जो नशा है वो बिल्कुल ही निराला है। इसलिए ना अधरामृत के ही मद में कैसे बहला दूं जीवन, भूल अभी से इस जग को। इसलिए हे सुंदरी, छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, कैसे उलझा दूं लोचन। तो चलती हूँ, फिर जल्दी ही मिलूंगी। तब तक इस कविता को भरपूर आप सुने और पूरा आनंद ले। बाय बाय।